एक रोबोटिक चिड़िया की मदद से किसान का पुत्र कैद तैयार करता है। फिर उसके पापा कैद की बुई करते हैं। जब गेहूं की फसल उग करके बड़ी हो जाती है तब किसान का नौकरी इसको काटने जाता है, लेकिन धूप की वजह से परेशान हो जाता है। किसान रोबोटिक चिड़िया की मदद से फसल काट लेता है। फिर उसके दादा उसको मंडी में बेचने आते हैं। कुछ पैसे रोबोटिक चिड़िया को दे देते हैं और रोबोटिक चिड़िया स्विमिंग पूल में नहाने चल जाती है क्योंकि गंदी हो गई थी। क्यों आप लाइक नहीं करेंगे इसको?